जेंटलमैन, बॉयज एंड गर्ल्स, कैसे आप सब? एकदम मस्त, बढ़िया, टकरा। वेलकम बैक अगेन। ये भाई आफ्टर सो लॉन्ग, मतलब 1 महीना ही हो चुका आई थिंक मेरे को स्कूबी को चलाए हुए। एंड आज है संडे, मैं जा रहा हूँ अभी टूवर्ड्स जग्गी सिटी सेंटर, ऋषि भैया के पास राइडर्स कैफे में। और फर्स्ट ऑफ ऑल आज है 15 अगस्त, तो आप सभी को हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। जो भी मेरे वीडियो देख रहे हैं, जिन्होंने क्लिक किया, उन सबको एंड थैंक यू सो मच। एंड ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो प्लीज़ इफ पॉसिबल, क्योंकि मेरे को जल्दी से 10K रीच करने हैं। 10K से ज़्यादा हमारी फैमिली के 9K फैमिली मेम्बर हो चुके हैं। मतलब अगर बोला जाए तो 9K सब्सक्राइबर्स हमारे हो चुके हैं। मैं सब्सक्राइबर इसलिए नहीं बोलता क्योंकि आप लोग मेरी फैमिली हो, मैं आपको एज अ फैमिली लेके चलता हूँ। बाकी सब बढ़िया, काम 25 है, लड़के 36 है। आई होप कि आपको ऑडियो एकदम ओके आ रही हो, एकदम क्लियर आ रही हो, कोई डिस्टर्बेंस ना आ रही हो, मेरा एंगल ठीक आ रहा हो, कैमरे की क्वालिटी अच्छी आ रही हो। क्योंकि मेरा कैमरा है अभी HJ7 GoPro नहीं है, HJ7 स्टार। हमने डीग्रेड कर लिया है, लोग अपग्रेड करते हैं, हम डीग्रेड करते हैं। लोग जा रहे हैं अभी पटियाला। पटियाला में क्या है, आप लोगों ने देखा होगा यार, मेरी या तो गोवा सीरीज़ देखी होगी, उससे 1-2 पहले वीडियोस देखी होंगी, जिसमें मैं गया था गोवा शग्गू ओरी के साथ, शंकर जिनकी इम्पल्स पे मैं गया था, हीरो इम्पल्स थे साथ में हम, और 1-2 बंदे और थे साथ में। पंकज भी आ रहा है वहाँ से बद्दी से। यार बातें ना बहुत है करने के लिए, मेरे पास बहुत बातें हैं। तो यार भाई मैं पहुँच चुका हूँ राइडर्स कैफ़े, और अभी मैं हूँ ऋषि भाई की गाड़ी में, थार में। एज यू नो, जैसे मैंने बताया कि अभी हम जा रहे हैं पटियाला, एंड ऋषि भाई मेरे साइड में बैठे हैं, ड्राइव कर रहे हैं। और जिसने मेरे को इंस्टाग्राम पे मेरे को फॉलो नहीं करा, जाके कर लो। एंड राइडर्स कैफे को भी जाके कर लो, नीचे आईडी पॉपअप हो रही है मेरी भी, और ऋषि भैया की भी, जाके फॉलो करो, सपोर्ट दिखाओ भाई। और इंस्टाग्राम पे आपको फॉलो करने के लिए इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि कुछ स्टोरीज़ होती है जो मैं यूट्यूब पे नहीं शूट कर पाता है, वीडियोस कुछ भी होता है तो मैं स्टोरी बना के इंस्टा पे डाल देता हूँ। और मैंने जो स्टोरीज़ बनाई थी वो मैं आपको दिखा दूँगा, मैंने क्या बनाई थी, वीडियो के अंदर ऐड कर दूँगा मैं, तो आप देख लेना। भाई गाड़ी के एग्जॉस्ट नोट सुनो। एक स्पेशल बाइक है, और वो यार मेरी प्रोनाउंसिएशन देखो कितनी गलत हो चुकी है। जो स्पेशल बाइक है वो है टर्बो एक्सट्रीम की, जो वैनम थी, पता नहीं लाइटनिंग ऐसे ही कुछ नाम था, जिक्सर 1000 जो थी ब्लैक कलर की, वो मैं आपको दिखाता हूँ इसके बाद देखना। और नई 10R भी आई है भाई, क्या सेक्सी साउंड भाई, माशाल्लाह। और वो भी अपने किसी नोन की निकल के भाई। मैं सेलिब्रिटी बाइक यार, जिसे मतलब बहुत वीडियोज़ में आप टर्बो एक्सट्रीम की बाइक भाई सबने देखी है। लाइटनिंग नाम था शायद इसका, वैनम नाम था। एंड 14R 10R, नई 10R। इंसेन कूल। आज शोरूम के सारे कांच टूटने वाले हैं। मजे आ गए भाई। आप लोगों के बहुत क्वेश्चन होंगे, जैसे मैंने बोला था कि मैं बाइक पे पटियाला जाऊंगा और मैं नहीं आया। मैंने आप लोगों को फुद्दू खींचा नहीं यार, फुद्दू नहीं खींचा, एक्चुअली मेरा प्लान था आने का। और एंड टाइम पे सीन क्या हुआ कि जो पाली सर है हमारे, पाली जी, वो गाड़ी में आ गए, और मतलब जितने भी पीछे से राइडर्स आए सब गाड़ी में आए। मैं अकेला धूप में क्यों सड़ता है ना, तो मैंने भी सोचा गाड़ी में स्पेस खाली थी, तो मैं भी गाड़ी में आया। और याद कि भाई एग्जॉस्ट नोट सुन गया है गाड़ी में, अच्छी है i10 पाली सर की, बता रखा है कितनी बारी। देखो वो खड़ी वहाँ पे जिसमें लगा है एग्जॉस्ट, जब उसमें लग जाता है एयर फिल्टर
देन भाई बहुत ज़्यादा लाउड हो जाते हैं, सीरियसली बता रहा हूँ। और मैं पहुँच चुका हूँ पटियाला शोरूम, अंदर गली में है। यहाँ पे कुछ बाइक्स का लाइनअप है, छोटी बाइक्स हैं वहाँ पे, फैट बॉब हार्लेस वगैरह है, टेनर वगैरह मैं आप लोगों को दिखाई चुका हूँ। एंड हमारे यहाँ नेशनल चैम्पियन आयुष कैमरा शाई पर्सन। हाँ तो यार आप लोगों को एक स्पेशल बाइक दिखानी है। ये है होंडा की आई थिंक CBR है, पता नहीं कौन से, मेरे को भी एग्जैक्टली नहीं याद। बट पुराना मॉडल जो आता है, मतलब CBR का 250 वगैरह जो आता है, ये उसकी बॉडी जैसी फेयरिंग वगैरह मतलब थोड़ी सी अलग है। लेकिन ये 4 सिलेंडर है। एंड इसमें सबसे यूनिक बात पता है क्या है? ये गियरलेस है, इसमें क्लच नहीं है और यहाँ पे गियर भी नहीं है। देखो ये देखो, ये गियरलेस है, यहाँ पे क्लच वगैरह कुछ नहीं दिया हुआ। एंड ये भाई बाइक देख रहे हो, मतलब क्या रेड ब्यूटी है यार, ये रेड ब्यूटी सीरियसली मैन। बाइक का तो लाइन लगी हुई है यहाँ। तो इसका बाइक का नाम पता लग गया, इसका नाम है होंडा VR भाई, ऑटोमेटिक। ठीक है, अगर आपको इसको मैनुअल करना तो मैनुअल चलाओ, ऑटो करना ऑटो चलाओ भाई, सही सेक्सी चीज़। ये रहा बाइक एंड ब्रोस पटियाला में। इसके लिंक डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को मिल जाएगा। अंदर बहुत सारी बाइक्स खड़ी हैं। अंदर मैं रिकॉर्ड नहीं कर रहा, पीछे ऑडियो डालने वाला है। एंड वो देखो, ये देखो, ये क्योंकि अंदर म्यूज़िक चल रहा है, कॉपीराइट आ जाएगा। तो यार आज देखो हमसे कौन मिलने आया, मतलब कौन मिलने क्या, हमारा प्लान था मिलने का, बहुत टाइम से हम मिले भी नहीं थे। और आज फाइनली हमारे पंकज भैया, कैसे हो? बढ़िया बढ़िया। हम 2 साल बाद मिल रहे थे। जब मैंने निंजा ली थी, जब मैं लास्ट टाइम मिला था, उससे पहले हमने गोवा राइड साथ में की थी। एंड अपनी मेमोरीज हमारी ताज़ा हो चुकी है। जिन्होंने हमें इंस्टाग्राम में फॉलो नहीं करा, जाके कर लो, जस्टिन वॉकर या जस्टिन यूट्यूबर डाल लो, पंकज BBN राइडर्स सर्च कर लो, आ जाएगा। और मैं इसलिए सर्च करने का कह रहा हूँ क्योंकि हमारी कुछ वहाँ पे पुरानी पोस्ट है जो कि अपलोड हुई है 2018 बस 2021 और 18 वाली, जाके देखना, बहुत सेक्सी। मतलब एकदम से कितना बदल जाता है ना यार, इतने टाइम बाद अगर हम मिलते हैं तो कितना सब कुछ चेंज हुआ है। आप कुछ कहना चाहेंगे? मिल के बहुत खुशी हुई। जल्दी एक राइड प्लान करने वाले हम, और जल्दी करेंगे। अभी तो वही बुलेट चला रहे हैं, जल्दी से इनको भी कहेंगे चेंज कर लो। वैसे इनके साथ एक इनका फ्रेंड भी आया है, तो फैमिली मेम्बर कर लो, हमारा सब्सक्राइबर कर लो, हमारी बात होती रहती है इंस्टा पे। भाई ये रही पाली सर की गाड़ी, इसका एग्जॉस्ट नोट सुनो भाई, एग्जॉस्ट। सर हम लोग शोरूम से आ चुके हैं शग्गू भैया के, गोला पाजी के मतलब फार्म हाउस में। और फार्म हाउस भाई बहुत सेक्सी बनाया हुआ है, मैं दिखाता हूँ। अभी पीछे मेरे 2 ATV खड़ी हैं जो अभी मतलब स्टार्टेड है, इंजन वगैरह सब चल रहा है, बस रेस की तार वगैरह टूटी हुई है। और जो फार्म हाउस है वो है, ये देखो, ये फार्म हाउस है, ATV है। बाकी यहाँ पे पूल वगैरह भी है जहाँ पे नहा रहे हैं, तो अभी हम भी नहाएंगे। अभी मतलब जाऊँगा मैं भी। ये देखो, मतलब कंटेनर में एक बना रखा है ये फार्म हाउस वगैरह। ये सारा स्लाइडिंग वगैरह, अंदर वॉशरूम वगैरह सब है, किचन वगैरह। ये देखो, ये फार्म हाउस है भाई, व्यू। तो भाई देखो यहाँ पे कैसे मतलब मज़े करे यार, और हमें चिढ़ाया जा रहा है यार, पानी में नहा रहे हैं और हमारा भी नहाने का मन कर रहा है। क्या करें, हम कपड़े नहीं लाए हम दोनों, इसलिए हम नहा नहीं रहे हैं। बाकी देखते हैं, मन कर गया तो मैं चला जाऊँगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा बोल रहे हैं। तो आई होप कि हम जाएँ अभी, मतलब मन तो मेरा बहुत कर रहा है नहाने का। और काफ़ी देर बाद मैंने कैमरा उठाया, मतलब इतनी देर से हम थोड़ा बैठ रहे थे, चिल कर रहे थे इधर। आ गया लोग। तो यार भाई लोग अभी हम लोग निकल चुके हैं पटियाला से। एंड अभी हम खड़े हैं हाईवे पे, और जो टाइम अभी हो रहा है मैं बताता हूँ। आज का फुल डे बहुत बिजी था एंड हाइटेक था। 8:23 हो रहे हैं और अभी हम खड़े हैं पटियाला से। राजपुरा क्रॉस कर लिया हमने। राजपुरा के पास में जो ब्रिज है, मतलब यार आप लोग कैसे बताओ, राजपुरा में खड़े हैं और ढाबे पे किसी खाना खाने रुके हैं हम, सिमरन ढाबा। और ये देखो मेन हाईवे। और भाई ये हमारी सुपर कार, मिनी सुपर कार, जिसमें लगा है एग्जॉस्ट। बाकी सब बढ़िया काम। 25 है लड़कियाँ, 36 है ऋषि भैया के पास। का पैकेट भी है 10 वाला। तो भाई हम लोग पहुंच चुके हैं अम्बाला जग्गी सिटी सेंटर, ऋषि भैया के कैफे। और यहाँ पे देखो कितना प्यारा सा मेरा एक फ्रेंड है, न्यू हार्ली। मतलब मैं इससे फर्स्ट टाइम तो नहीं मिल रहा, बट स्टिल आप लोगों के लिए फर्स्ट टाइम है। इट्स पर्शियन कैट, जो कि ऋषि भैया की है, बट ली आंटी ने टेक केयर ऋषि भैया करते हैं। एंड हमारी आंटी जी बहुत फेमस है आजकल। सोचा कि हम ये वाला बैकग्राउंड ले लें, ये थोड़ा अच्छा सा लग रहा है ना, मतलब से पेंटिंग वगैरह बनी हुई है।
एंड थैंक यू सो मच फॉर ऋषि भैया जिन्होंने मेरे को इनविटेशन दिया आने के लिए। काफ़ी अच्छा इवेंट रहा एंड अभी टाइम हो रहा है 10:30 होने में सिर्फ 4 मिनट बाकी, मतलब 10:26 हो रहे हैं। आज का दिन बहुत लंबा था लेकिन स्टिल बहुत अच्छा था, बहुत इंजॉय करा मैंने। आपका कैसा दिन था भैया? बहुत मज़ेदार, बहुत टायरिंग और बहुत मज़ा आया। गोले को बहुत बहुत कंग्रेचुलेशंस। वो सिनेमैटिक्स अभी भाई शेयर करेगा आपके साथ, तो ज़रूर पटियाला अगर आएँ और कभी से किसी को सुपर बाइक चाहिए हो तो प्लीज़ कंटैक्ट मनप्रीत सिंह होगा। बेशक आप पटियाला आओ ना हो, कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाएंगे आपको, आप फ़ोन करके भी अपनी डील क्रैक कर सकते हैं। बहुत सेक्सी डील्स है, कोई फ्रॉड वगैरह कुछ ऐसा कुछ नहीं है, स्टिल इट्स ट्रस्टेड। मैं खुद वहाँ से कुछ प्लान कर रहा हूँ बट अभी नहीं डिस्क्लोज करते, कभी कभी प्लान कैंसिल भी हो जाते हैं। बाकी सब बढ़िया, काम 25 है, लड़कियाँ 36 है ऋषि भैया के पास। एक भी नहीं है। तो आज के लिए इतना था, तो वीडियो को क्लोज करते हैं। सायोनारा, दिस इज मी जस्टिन वॉकर साइनिंग ऑफ।